एक दिन जंगल में सब लोग चिल कर रहे थे। तभी अचू, जंगल हिल गया। सब ने देखा। वो था गज्जू हाथी। गज्जू बोला, मुझे एलर्जी हो रही है। पर एलर्जी किससे? शेर ने बोला, शयाद धूल से। बंदर बोला, शयाद फूल से। पर फिर एक छोटा सा तोता आया और बोला, नहीं, गाजू को एलर्जी है अपनी ही पूंछ से। सब हंसने लगे और गाजू बोला, अच्छा, इसलिए मैं हर बार घूमते ही अछू। और तब से जंगल का सबसे डेंजरस चीज शेर नहीं, गाजू का स्नीजे है।